अल्लाह हसंद ले सलाम बाबाजी बुलंद सलाम अल्लाह मराये ताजिले जहूरे गुच्छते खुदा परिधिगर बाबाजी बुलंद सलावा अल्लाह हम्म अल्लाह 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 अल्लाह

दुआ है परवरदार आलम बानियान मजलिस की तमाम हाजात को पूरा इज्जत वाले दरबार से कोई भी खाली दे इमाम हुसैन आलाम अजादारों की हिफाजत माओ बहनों बेटियों के पर्दे सलाम मेरे मालिक तुझे तेरी इज्जत का वास्ता इस तमाम कुर अर्ज पर जहाँ जहाँ भी वो लोग रहते हैं जिनकी आँखों से बयाद सैदुशा अश्क जारी रहते हैं उन्हें कम से कम जिंदगी में एक बार मेरा अल्लाह करबला की जवारी मालिक तुझे वास्ता तरीत का इस मुश्किल तरीन वक्त में हम गुनागारों की आंखों को इमाम जमाना आसमाम की ज्यादात नसीब अगर तबीयतों पर बोझ महसूस न करें तो अपने अपने सीनों के दरीचों को खोल कर इबादत समझ के दिला इजाज़त है नौकरी खुशी और मेरे मौला आपको सलामत रखें अल्लाह आपको कभी किसी का मोताज न करें अल्लाह आज़ादारी के मज़मूम के ससीन सिलसिले को आपकी नस्लों मेंयम रखें कि आने वाले वक्तों में आपकी औलादें भी अपना वक्त करबला वालों की याद करें इजाज़त है बात शुरू की जाती है क्रामी जैसा कि आप देख सकते हैं हर हवाले से सैर कर गए सैद नदमी हसनोसा मेरे मौलान उनके सफर पर ख़तर फरमाए मेरे मौला जानते हैं वो मुकम्मल नौकरी कर चुके हैं मेरा नंबर आ चुका है तो मैं पढ़ रहा हूँ वरना बनता नहीं है कि मैं इतनी हसीन नौकरी के बाद आकर कुछ क्या पढ़ूँ लेकिन आप इजाज़त दें तो मैं दो चार बातें करामी एक मिसरा आपके सामने बात करने का वक्त नहीं है एक मिसरा आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ कि इश्क नबी से पहले ये सीने का हाल था इजाज़त है आगे सैद मजहर अली शराजी साहब मेरे बड़े हैं मैं बीमारी की हालत में खड़ा हूँ उनका वक्त था उनकी मेहरबानी उन्होंने मुझे दिया मेरे मौलान उनका सारे सलामत रखे और अली रजा शाह साहब नफीसु जिरीन अदीबिन साहब सब के नामों से वाकिफ है नबी से पहले ये सीने का हाल था। खुदाई गवर्नमेंट कुछ खास लोगों को चुनती है, और उन्हें चुनकर कुछ खास निशानियां देती है और वो निशानियाँ खुदा खुद देता है आहा, और हर वो निशानी जिसे हर अल्लाह वाला अपने साथ लेकर जमीन पर आता है ना उस निशानी को मजहब की जुबान में मौजजा कहते हैं मेरी नीयत नहीं थी कि मैं बात करूं लेकिन आप लोगों का माहौल देखकर मैं एक मिनट बंदों में और खुदा में एक खास फर्क यह भी है कि बंदे इलेक्शन करते हैं खुदा इलेक्शन नहीं करता खुदा सेलेक्शन करता वाँ। वाँ। चुन ले कर क्या अच्छा इलेक्शन का मतलब होता है छांटना मामा बहना घर खुश का छांड के बेचवाटा नहीं कट दिया तो रोटी बना के खुदा के माहौल नहीं है खुदा छाटता नहीं है खुदाट करता है खुदा चुनता है बाबा अली लदाशा जी से लेकर आखिरी बंदे तक अगर हर चेहरे पर तबसुम आ जाए तो एक जुमला अस्करी कहना चाहता है और खुदा में एक खास फर्क ये भी है कि जिसे बंदे छांटे वो छटा हुआ होता है जिसे वो चुन लें भाई नाराज नी बीमार मैं बीमार तू तो मैं कर मैं तू तो सौ खबर है उसे जमीन पर भेजता है और फिर ऐलान करता है वालों याद रखना जैसे तुम बनाओगे उसमें तुम्हारा कमाल होगा जैसे हम बनाएंगे परेशान कर छोड़े अभी जिसे तुम बनाओगे उसमें तुम्हारा कमाल जिसे हम बनाएंगे उसमें हमारा कमाल तुम बेचारे खाकि इंसान हो तुम्हारा बनाया हुआ भी खाकि होगा मरबत मन में क्या हो और हम नूर समात वाला नूर ही नूर होगा वो भी मजबूर होगा और हम मजबूर नहीं हमारा बनाया हुआ अहमद मुख्तार होगा अरे दुनिया वालों तुम मुश्किलात में फंसते रहते हो तुम्हारा बनाया हुआ भी मुश्किलात में फंसता रहेगा और हम हलाल मुश्किलात हैं हमारा बनाया हुआ मुश्किल कुशा होगा अल किस्सा मुख्तसर दुनिया वालों तुम्हें फकत इतनी बात समझाए देते हैं ये बात याद रखना ओ दुनिया वालों जो तुम्हारे घर से आएगा वो तुम जैसा होगा और जो हमारे घर से आएगा गुलाब उठाना सखी जी नारा गुलाब की शान का सामा है दर्दी मोमिन की शान का सामा है दर्दी मोमिन से मुश्किल दे वेले बचाऊंगा पंजा का मुरकब च बारह का साथी चौदह डूबी जो मत नबी नहीं हो कश्ती किनारे से लाऊंगा

तवज्जो है गल ना बता भी उसने अपना बनाया हुआ जमीन पर भेज दिया दियो, दियो। और उसने ऐसा बनाया कि फिर उसने बनाने के बाद ऐलान कर दिया दुनिया वालों याद रखना लकत खलक नल इंसान आफिया सुन तक हमने इस इंसान को आसन तरीके से बनाया बात छोड़कर बुजुर्गो वो खुदा की महबूब तरीन हस्ती जिसे उसने आसन बनाया वो जो नबियों के ख़ात्म भी हैं और बायस तखलीक दो आलम भी हैं वो सिद को सफ़ा जिनकी कायनत यकीन जिनका ख़ज़ाना सोहफ़ अम्बिया जिनके फज़ाइल की लाजवाब तफसीर कुतुब आसमानी जिनकी फजीलत का गैरफ़ानी मजमू भाई जान सर उठा के मुझे देखिएगा वो खुदा की महबूब तरीन हस्ती जो नबियों के ख़ात्म भी हैं और बायस तख्लीक दो भी हैं जिन्हें अल्लाह ने हम जैसे थे नहीं बल्कि हम जैसा बना कर भेजा अब ये उनके हम जैसा बनने का कमाल था कि वह ऐसे हम जैसे बने ऐसे हम जैसे बने कि बेचारे हम जैसों को आज तक ये शक है कि वह हम जैसे थे

इशारा करे तो मक्के के पकल के लिए पकड़मा पड़ना पड़े वो हाथ इशारा करे तो दौड़ती हुई वो पलट के आए और आगे कलमा पड़े ये मेरा हाथ है ये मोड़ के थोड़ा भी जा सकता है और वो हाथ इशारा करे तो फिर चांद में कट के साथ लग जाता है मेरा हाथ उनके हाथ जैसा नहीं जे हाथ खुल तो मैं दूजी गल करे ना ये बाल मेरे भी हैं और है और जुल्फ मेरे आका की भी थी हमारे बाल

वाले के घर में रहे तो तमाम रात वलीश ने उसके घर का तमाम फरसती करते मुसलमानों का बड़ा मोहतरम बादशाह एक बाल अपनी टोपी में रखे तो वो हर जंग का फाते बन के वापस आता है या रसूल अल्लाह अली अब्बास उस्करी तो समझ नहीं आई जब एक बाल का ये हाल है तो पूरी आल का जहाल बैठा, आगे, आगे। बैठा।, बैठा।, बैठा। की नाराजगी जब एक बाल का ये सरकार, एक दा ये, दा ये तो पूरी हाल का बाबा अली मेरे मोहतर जब एक बाल का ये हाल आपके पीछे वाला मोमिन चौप है और उससे पीछे वाला भी चौप है उससे पीछे वालों को भी मैंने जज नहीं किया मैं तक रखना इस पास अंकल जब एक बाल का ये हाल है तो पूरी हाल का क्या हाल मेरे इमाम हुसैन सलाम के मेंबर के ऊपर हाथ था मैं बहुत क्यों बड़ी बात नहीं करना चाहता मेरा काती नहीं है इतना मैं नहीं चाहता लेकिन इमाम हुसैन आई सलाम का मेंबर है ये बातें इतनी बड़ी हैं कि हम जैसे खुदा की कसम सर छुपो को भी जो है वो सर उठा के जीने के काबिल बना देती हैं मेरे बंदे में हाथों की लाज रखिएगा अली रजा पे ये सोसाइटी कराची से मैंने रखियेगा नबी शुरू की है आज रबीवल की क्या मेरे ख्याल तो गुजर गया होगा जो भी डेट है मुझे ये भी नहीं याद मेरे मौला जानते हैं मुझे इमाम हुसैन स्लम की इज्जत की कसम मुझे याद ही नहीं पड़ता मैंने कितनी दुआएं समेटी हैं ये सरगोदा का माहौल है पंचायत मेरे सामने मैं मैं ही नहीं

शेर पढूं पीर नसीरुद्दीन नसीर का अब जी पैसे तो उनकी पूरी मनकबत है लेकिन ये इसमें से मतले के बाद एक शेर जो है ना मतला नहीं पढता पढता शेर हूं लेकिन इस माहौल में मतला पढ़ना जरूरी है ताकि काफिया शनासाई हो जाए मुझमे को शेर पढ़ लो एक लमसा है चिरादी बच्चा ए बादल माड़ियां गल्ला कमियां ए ये चीजें नहीं होनी मुनासिब नहीं लफ्ज है ऐ पीर नसीरुद्दीन नसीर ऐसे सुन्नत दोस्तों के शायर भी हैं सूफी भी हैं पीर भी हैं लेक्चरर भी हैं उनके शेर सुनिए है तो। फरमाते हैं लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं दिल को हम मतलाए अनवार बनाए हुए हैं और हाजिरो नाजिरो नूरो बशरो गैब को छोड़ शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए हैं को छोड़ का शुक्र कर वो तेरे यार मां पूछो बोलो आखिरी 2 मिनट के बाद मेंबर अपने बड़ों के यो वाला समीने ग्रामी 36 हिजरी जुम्मा का दिन कूफे की मस्जिद मस्जिद में मेंबर और मिंबर पे तारीख है इंसानियत बल्कि चश्म इंसानियत ने देखा एक ऐसा बादशाह था जो बैठे बैठे ऐलान कर रहा था दुनिया वालों जो नहीं जानते हो वो जान लो और जो जान गए हो वो पहचान लो जिसके पास जिस चीज़ की कमी है वो हमसे पूछ भी सकता है हमसे मांग भी सकता है उसकी वजह यह है कि मदीना कुल तो इलम ने बाबुल इलम को इल्म ऐसे अता किया है जैसे चिड़िया अपने बच्चे को दाना है है नहीं चंगा है लगता मैं दो आ गया वे मेरे सामने पांच पैमर करमाले मैं कितना मैंबर कुट सदा मैं तुझे आप सर तक रख के दसो मैं कितना तुडे हाथी पै सकता मेरे नाल इंज बोलो इंज बोलो कौन तो मौला दबास्ता तू सिर्फ मुस्कुराओ बाकी सारी गल्ला पे छेड़ना भैया सिर्फ मेरी गलती में मुस्कुराओ मैं मेंबर छोड़ दप मैं आप पे बोझ मौला दुआए नहीं बनना चाहता इतना सभी नहीं है बस मैं जो बात छेड़ चुका हूँ इसको सुनो अली ने ऐलान किया बीच में में से यहूदी खड़ा हो गया अच्छा वाह वाह तो उसने कहा हुजूर वैसे तो हम लोगों ने मौला अली अलैहि सलाम वो अली पढ़ा है जो अली खैबर शिकन जो अली खंदक का खाते जिसने मरहब अंतर को मारा नो डाउट ये इस्लाम के वाहिद आ, कुछ अवार्ड हैं जो सिर्फ मेरे मौला अली अलैहि सलाम के खाते में आते हैं जो इन चीज़ों की नफी करता है खुदा का उस पर अजाब हुआ है लेकिन आप लोगों के सामने हाथ बांध के कहूंगा थोड़ा सा लिबरल दुनिया में जाकर उन लोगों को पढ़ कर देखिएगा कि मेरे मौला अली क्या है बाबा अली जी खतीब अकबर की किताब बाहर मेरी गाड़ी में पड़ी हुई है आप यकीन करें उन्होंने मौला अली मौलाम लिखा है जिंदगी में ऐसा अली नहीं सुना और उन्होंने वो अली लिखा है जो दुश्मन अली ने अली ने पढ़ा अली सलाम का दुश्मन लिख रहा है कि अली दुनिया के सबसे बड़े आलिम भी हैं सबसे बड़े जज भी हैं सबसे बड़े फिलोसफर भी हैं सबसे बड़े साइंटिस्ट भी हैं सबसे बड़े इंजीनियर भी हैं सबसे बड़े जीनियस भी हैं सबसे अच्छे खतीब भी हैं सबसे अच्छे जंगजू भी हैं सबसे अच्छे करीब भी हैं सबसे अच्छे सखी भी हैं सबसे अच्छे हैं सबसे ये जो अली है ये ने अली लिख रहे हैं बदतरीन दुश्मन अली भी अपने हाथों से मजबूर होकर लिख रहा है कि मैं अली का दुश्मन हूँ लेकिन मैंने महराब इबादत में अली से अच्छा नमाजी नहीं देखा चारों के साथ ट्रेजेडी ये हुई है कि, कि से इंसानियत नाता है ना उसे कुछ ना कुछ दर्द सीखने को मिले हम लोगों ने अपनी पढ़ाई इतनी लिमिटेड कर दी कि हमारी बात शीयों में सिर्फ बीस फीसद अस्सी फीसद हमें इग्नोर कर देते हैं हालांकि हमें यह नहीं करना चाहिए था यहाँ से पैगाम इंसानियत के लिए जाना चाहिए था क्योंकि

अली फरमाते हैं हाँ, हदीस तो है अपने सवाल पे आ, उसने कहा हदीस ये है सवाल मेरा यार ही आपसे ये है कि अगर उस वक्त भी सिर्फ थे नहीं बल्कि नबी भी थे तो फिर ये रहते कहाँ थे जब से दुनिया बनी है सवाल करने वाले एग्जिस्ट करते हैं मेरे भाई तो फिर ये रहते कहाँ थे ब्ल्यू शलवार कमीज इनकी रिहाइश कहाँ पर थी छोड़ रहा हूँ सरकार मेरे मौला सलामत अली फरमाते ने सबसे पहले अपने हबीब के नूर को खल किया वाँगे। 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 मेरे ये सुनत बिरादरान भी सर उठाए मौला का वास्ता नहीं तो इन वीडियो कैमरों के जरिए जहाँ तक वीडियो जाए बंदो हाथों की लाज रखिएगा कुछ नहीं समझिएगा कम अज कम हिया सुनी भाइयों का एक कलमा बहुत तो एक रसूल के हैं इंसानियत के रिश्ते तो रिश्ते नाते तो हमारा रात है रिश्ता बनता है ना आप लोग सिर्फ इतना महसूस कीजिएगा कि शीयो में सिरत नबी पढ़ी कैसे जाती है सुनी कैसे जाती है बाकी शीया मुझे दुआ कर ही देंगे आप पहले सुनो मुस्कुरा भी देंगे तो मैं समझूंगा मेरा आखिरत हो गया अली फरमाते हैं अल्लाह ने सबसे पहले अपने हबीब के नूर को खल किया हल करने के बाद उसने अपनी कुदरत कामिला से कुछ हिजाब बनाया फिर उन हिजाबों में एक एक हजार साल तक उसने अपने हबीब के नूर को रखा अली फरमाते हैं ये एक हजार साल आज का घड़ी की टुक टुक वाला नहीं ये नूरी साल है yeah. वो एल्बर्ट आइंस्टाइन वो जो थ्योरी लेकर आया था ना ई इज इक्वल टू एम सी स्केयर जिसमें एक सेकंड में साढ़े तीन लाख किलोमीटर का सफर होता है ये वो वाला एक हजार नूरी साल है अली फरमाते हैं अल्लाह ने एक एक हजार साल तक अपने हबीब के नूर को एक एक हिजाब में रखा अली फरमाते हैं अल्लाह ने सबसे पहले अपने हबीब के नूर को हिजाब कुदरत में रखा मुरम्मद साहब सही समझाए हिजाब कुदरत के बाद हिजाब रहमत में रखा हिजाब रहमत के बाद हिजाब बरकत में रखा हिजाब बरकत के बाद हिजाब इज्जत में रखा हिजाब इज्जत के बाद हिजाब इज्जत में रखा हिजाबे इस्मत के बाद हिजाब मंजिलत में रखा हिजब मंजिलत के बाद हिजाब शहानत में हिजाबे शहानत के बाद हिजाब अनापत में रखा हिजाब अनापत के बाद हिजाबे सबर में रखा हिजा सबर के बाद में पड़ा, किसी में से उस की तस्वीरें करने के बाद जब मेरे आका का नूर बाहर आया तो अल्लाह ने कुछ नहीं किया अल्लाह ने अपने हबीब के नूर को सामने रखा आ, अली थी ये वो आ, प्यार रही जब वो अपने हबीब के नूर को देखता भी गया और खिताब भी देता गया अली फरमाते वो देख भी रहा था वो फरमा भी रहा था तू तो ही घर के अव्वल है तू तो ही खोल के अव्वल है तू तो ही है, तो ही, है, तो ही में

अब मैं आपको बताता हूँ तो कैसे उस ने सोचा मैंने जो इश्क किया मैंने जो मोहब्बत की ये तो मेरा हबीब है ये तो मेरा महबूब है अब ये पसीना जाया किया जाए तो फिर इश्क की ही है पसीना जाया किया जाए तो मोहब्बत की वैल्यू नहीं बचती हम इस पसीने को जाया नहीं करते जिसे इश्क कहते वो ये है

सर छोड़िया ये है पसीने की चलिए मस्जिद में रखिए सर पे कुरान और मेरी बात बहुत जिस्मानी मुझे भी लुल्ला बने थे मेरे याका के पसीने से मार के वाला अशरफ अंगन के हम हाँ, चीया सुनी भाइयों की मौजूदगी में स्पीकर पे मुंह रख के कोई चार पांच वीडियो कैमरों अली अब्बास अस्करी उलमा और अफा उदबा फुकाहा खुदबा चौरा तैमूर बिन इन छह के छह तबकों से सवाल करके जा रहे हैं जो जो नबी मेरे आका के पसीने के कतरों से खल्क हुए उन नबियों के नामे नाम इसमें गिनामी कैसे उठाए जाते हैं आप मैं तुझे बताऊं हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत ईसा तेरे पास सोचने का वक्त ही नहीं जो नबीला के पसीने के कतरों से बने, वो तो अलैहिस्सलाम सलामत है और जो